देखें माँ की मोहब्बत और उसको कैसे टेंशन बन गई है कि पता नहीं हम उसके छोटे से पारे से काके को लेके जा रहे हैं। नहीं नहीं, कहीं नहीं लेके जा रहे। ओए ओए, वो परेशान हो गई कि पता नहीं मेरे बच्चे को कहाँ लेके जा रहे हैं। दोस्तों देखें, आप जानवर देख लें, परिंदे देख लें, इंसान तो अफजल है, अशरफ अल मखलूकात है, लेकिन जानवरों की आप मोहब्बत देखें कि उसको ये देखें, उसने खाना छोड़ दिया, वो खाने की तरफ करें, खाना छोड़ दिया कि मेरे बच्चे को कहीं ना लेके जाए। नहीं लेके जाते, नहीं। ये देखें, हम तो पार कर रहे थे, आज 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 चलें जी चलें। देखें जी माँ की मोहब्बत, स्वीटी नहीं लेके जाते, चले चले। हम उनको ओ रखने लगे रखने लगे रखने लगे। आप इधर जो साइड पे, ये देखें हमने रख दिया, सॉरी सॉरी। वो देखें जी, अब उसने पूरी तसल्ली की है। ओके जी दोस्तों, अपनी दुआओं में याद रखें। बहुत बहुत शुक्रिया।